What makes the sun go to sleep every night, and what's it dreaming of? I wonder. Guys, it's a bright sunny day today. I pretty much expected it कि आज ब्राइट होगा, लेकिन फिर कल तो इतना मौसम बारिश था और ठंडा था, तो आज वी वर लकी क्योंकि आई वाज प्रेइंग कि मौसम अच्छा रहे ताकि हम स्काई डाइव करें। तो वैसे दोस्तों बहुत अच्छा मौसम है, आई लव इट। तो अभी मैं इंटरलाकन वेस्ट से जा रहा हूँ मेरे हॉस्टल की तरफ। दैट्स होटल बेलुवे, ठीक है। तो उधर जा रहा हूँ, उधर थोड़ा रेस्ट करूँगा क्योंकि मैंने स्काई डाइव किया। मुझे डर तो नहीं लगा फ़िलहाल, बहुत अच्छा रहा, लेकिन क्या होता है कि थोड़ा ऐसा पेट ऊपर ये होता है, इट्स लिटिल बिट अनकंफर्टेबल। तो ऐसे बात है। तो आप देख सकते हो मेरे पीछे पहाड़ है, और जो आगे मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो मेरे आगे पहाड़ है ये कहते हैं हार्डर कोलम। ये जो ऊपर है हार्डर कोलम, पिछले दफ़ा जब आए थे तो प्लान था कि ऊपर जाने का, फिर हम लेक ब्रेंस चले गए थे। तो हार्डर कोलम अच्छा है, उधर एक रेस्टोरेंट है, कैफ़े है, तो वहाँ से जैसे युंगफ्राउ और वो जो जेम्स बॉन्ड वाला जो लोटरबर्नन के ऊपर है वेंगन, उसकी तरह। तो उसी की तरह ऐसा बहुत सारा माउंटेन्स है। हम तो वैसे बहुत माउंटेन में गए थे, जैसे नॉर्वे में हो गया, तो ऐसे बहुत सारे माउंटेन में मैं पहले गया हूँ। तो इस बार भी प्लान था कि फ़र्स्ट वो जो क्लिफ वॉक है इसके लिए ऊपर जाऊँगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कल मौसम उतना अच्छा नहीं था, तो इसीलिए क्लिफ वॉक तो नहीं कर पाए। इंस्टेंट ग्लेशियर किए थे, वो भी बहुत अच्छा था। तो आज तो टाइम है, लेकिन हमें ज़रमैट जाना है। तो ज़रमैट मैटरहॉर्न जो माउंटेन है वो बहुत खूबसूरत है। तो मैटरहॉर्न माउंटेन एक जो आपको आपको पता है कि वो जो टोब्लरोन जो चॉकलेट है उसमें एक माउंटेन बना होता है, एक माउंटेन की तरह पिक्चर बना, तो और वो चॉकलेट का जो डिज़ाइन है वो भी माउंट पहाड़ की तरह ही है। तो मैं पहले भी सोच रहा था यार ये क्या है, तो उसमें ऊपर लिखा होगा मेड इन स्विट्ज़रलैंड। तो वो पहाड़ अभी जाएंगे। तो दोस्तों ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से सेकेंड ट्रिप में पूरा स्विट्ज़रलैंड कवर हो गया। पहले ट्रिप में आप व्लॉग में देखे होंगे कि 7 सिटीज़ ऑफ स्विट्ज़रलैंड। तो सिटीज़ तो स्विट्ज़रलैंड के उतना ख़ास नहीं है, पहाड़ एरिया ही इम्पॉर्टेंट है। तो मुझे लग रहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह पूरा स्विट्ज़रलैंड ऑलमोस्ट एंड टू एंड कवर हो गया। तो विच इज़ अमेजिंग। बहुत गर्म मौसम था तो सोचा कि यार कोका कोला पीता हूँ। पता नहीं यार, थोड़ा अजीब सा लग रहा था जब जंप मार दिया, तो ऐसा मेरा जो एपेटाइट है थोड़ा अप डाउन हो गया, ऐसा लग रहा था, तो इसीलिए कोका कोला ज़रूरी था। तो गाइस अभी टाइम आ ही गया है फाइनली कि इंटरलाकन को गुड बाय कहना है। गुड बाय हॉस्टल, गुड बाय। एंड आई एम विथ माय मिनी सूटकेस। अभी जाऊंगा इंटरलाकन वेस्ट, जा रहा हूँ अभी मैं। लगभग 400 मीटर्स वॉक है, तो ज़्यादा दूर नहीं। वहाँ से मैं ट्रेन लूँगा टू ज़रमैट। एक्चुअली कोई स्ट्रेट ट्रेन तो नहीं जाता है फ़िलहाल, तो मुझे अलग अलग शहरों से गुज़रना पड़ेगा, जैसे वीस्प ऐसे ऐसे कोई शहर है, तो 3-4 जगह चेंज करना पड़ेगा। तो आई थिंक विद इन 2 hours 20 minutes इंशाअल्लाह विल बी देयर। सो 2 घंटा का सफ़र है, 2 घंटे से थोड़ा ज़्यादा। तो मेरे ख्याल से अभी टाइम है 1:30 ट्रेन है, तो आई थिंक 3:50 4 बजे के करीब ज़रमैट में होंगे। तो वो रात हमें ज़रमैट में रुकेंगे आज रात। तो ज़रमैट के वो जो खूबसूरत मैटरहॉर्न माउंटेन है उसको भी हम एक्सप्लोर करेंगे और देखेंगे कि कैसा है, और आपको भी दिखाएंगे। तो बने रहिए, साथ में रहिए और एंजॉय कीजिए। तो अभी मैं स्टेशन में पहुंच चुका हूं, इंटरलाकन वेस्ट के स्टेशन में। तो अभी वेट कर रहा हूं ट्रेन के लिए, 1:34 को आएगा स्पीज का ट्रेन, को दिखाता हूँ। तो जैसे आप देख सकते हो मैं वेट कर रहा हूँ इस ट्रेन के लिए जो स्पीज जाएगा। तो स्पीज से हम मेरे ख्याल से 2-3 शहरों में चेंज करना पड़ेगा। तो चेंज का मतलब यार बगल वाला प्लेटफॉर्म में दूसरे ट्रेन में बैठो, तो उसी दौरान हम क्या कहते हैं कि दूसरा माउंटेन्स और उस सिटी को भी थोड़ा बहुत देख सकते हैं और आपको भी दिखाऊंगा। तो ये एक अच्छी चीज़ होगा। तो ज़रमैट मुझे लगा 1.5 आवर का जर्नी होगा इन टोटल, लेकिन 2.5 आवर्स है, तो थोड़ा लंबा हो गया। सो स्टिल ज़रमैट आज शाम ज़रमैट आपको दिखाऊंगा, मैटरहॉर्न माउंटेन भी आपको दिखाऊंगा, सब कुछ। तो स्टे ट्यून्ड माय डियर व्यूअर्स। Walk through the rain with me. Get
get soaked to the skin, feel free. Shut the world out. Let's hang out. इस जर्नी में मुझे लगभग 3 ट्रेन ट्रांसफ़र लेने पड़ेंगे, तो ये दूसरा ट्रेन है। स्पेस से मैंने ट्रांसफ़र लिया, तो ये इटाली मिलानो जाने वाला इंटरनेशनल ट्रेन है। तो इसमें मैंने ये नोटिस किया कि जो फ़र्स्ट क्लास है और सेकंड क्लास है उसमें ज़्यादा कुछ फ़र्क तो नहीं है दोस्तों। आप देख सकते हो कि मैं हूँ सेकंड क्लास में, क्योंकि मेरे पास सेकंड क्लास का स्विस ट्रैवल पास है, तो मैं फ़र्स्ट क्लास में नहीं जा सकता। तो अभी मैं फ़र्स्ट क्लास से गुजर रहा था और ये सेकंड क्लास है। आई एम लाइक शॉक्ड, क्योंकि यहाँ के ट्रेन्स फ़र्स्ट और सेकंड क्लास में मैंने ज़्यादातर रिव्यूज़ में देखा था। एक्चुअली आई एम नॉट वेरी शॉक्ड कि उसमें उतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है। तो ये बात है, देखो मैं दिखा रहा हूँ आपको। तो दोस्तों ये है सेकंड क्लास ट्रेन। आपको लग रहा होगा यार ये तो फर्स्ट क्लास है। बेशक यार, यहाँ के फ़र्स्ट और सेकंड क्लास के ट्रेन में ज़्यादा बड़ा फ़र्क नहीं है, शायद सीट का कलर अलग होगा। और ये ट्रेन में तो वैसे एक रेस्टोरेंट भी है। ज़्यादातर इंटरनेशनल ट्रेन्स में रेस्टोरेंट्स होता है, क्योंकि ये मिलान इटाली जाने वाला ट्रेन है, मिलान को। तो जैसे आप देख सकते हो बहुत अच्छा है। दोस्तों हमारा ट्रेन ज़रमैट का आ गया है, जैसे आप देख सकते हो। बहुत ही खूबसूरत ट्रेन है, सीधा ज़रमैट जाएगा। अभी कोई चेंज नहीं है या फ्री चेंज है। लेट्स गो। Wish that I could find the words to describe you now, as I'm lying next to you and the world goes quiet. Wish that I could make you see. Guys, I met. He's from Switzerland, and Next stop. how are you doing? You doing good? I spoke with him about the train. You can look at the train. It's definitely a picturesque train, This and train is new one. it's a new train. Oh, okay. It's only maybe 14 days. 14 days. Oh, okay, okay, We have now we have 9, okay. and altogether we have 2028. We want Oh, 37. nice, nice. But like, this is also like the Glacier Express, because this train looks like it, right? This is a profit train. It's a profit train. Oh, okay, okay. Nice, nice. Okay, see you. Ciao, ciao. जिनसे मैं मिला था गाइस, वो एक्चुअली में इधर टिकट चेक करने वाले कि जब आप ट्रेन में बैठते हो तो यूजुअली जो टिकट चेक करने वाले आते हैं, तो वो वही थे। तो मैंने बताना भूल गया था कि वो थे। तो उनसे पूछ रहा था मैं कि ऐसा एक सीनिक ट्रेन है जो ग्लेशियर एक्सप्रेस, बनीना एक्सप्रेस, ऐसे 2 ट्रेन है जो बिल्कुल इन सीनिक पाथवे से जाने वाला, और जो स्लो और फास्ट ट्रेन कहते हैं उसको, जो मतलब जब बहुत खूबसूरत जगह आता है तो वो थोड़ा रुक के स्लो से जाता है, और उनके जो विंडोज़ है बड़े बड़े होते हैं। तो ये कह रहे थे कि ये जो ट्रेन है ये नया ट्रेन है, बस 14 डेज़ हुआ इस ट्रेन को आते, तो इसीलिए ये उसकी तरह लग रहा है। नॉर्मली ये ट्रेन ऐसा नहीं होता है, छोटा विंडो होता है वगैरह। तो ये ट्रेन भी बहुत खूबसूरत था, तो इसीलिए उन्होंने बताया कि नया है बस। तो बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है। Guys, we finally made it to Zermatt. Let's say goodbye to our train. It was a beautiful train journey. I loved it. And now a new journey begins with Zermatt, eh? Let's enjoy. दोस्तों जैसे आप देख सकते हो बारिश फिर आ गया है, फिर वेलकम बैक। जैसे इंटरलाकन में कल बारिश था, तो आज ज़रमैट में बारिश है। अल्हम्दुलिल्लाह, अनफॉर्चुनेटली, बट एनीवेज। लेकिन मैंने एक चीज़ नोटिस किया कि बहुत सारे लोग हैं यार ज़रमैट में। मुझे लगा स्की रिजॉर्ट है, लोग विंटर ही में आएंगे, लेकिन फ़िलहाल तो बहुत सारे लोग हैं। और आपको मैं दिखाऊंगा कि इधर मैराथन चल रहा है। जैसे आप देख रहे हैं कि रनर्स वेलकम, तो ऐसे इधर एक मैराथन चल रहा है। तो हमारे जो होटल है, इस बार होटल ही बोलूँगा क्योंकि हॉस्टल नहीं है, वो प्राइवेट रूम की तरह मैंने बुक किया है। तो वो बस 6 मिनट के पैदल है, तो बहुत नज़दीक है, तो बहुत ही नज़दीक है। तो आप देख सकते हो ये ज़रमैट, आई थिंक इट्स द सिटी सेंटर, खूबसूरत लग रहा है। स्विट्ज़रलैंड में आप देख सकते हो दोस्तों, ज़्यादातर एक ही फॉन्ट का घर होता है, जैसे ऐसे वुडन हाउसेस। तो यही, अब अगर आपको लग रहा हो कि मैं बुकिंग वगैरह किधर करता हूँ, तो एज़ यूजुअल मैं booking.com में करता हूँ। तो booking.com में आप अगर बिफोर हैंड करोगे तो आपको अच्छे डील्स भी मिलेंगे। तो ये एक अच्छी चीज़ है, आप सब कुछ है तो एक अच्छी चीज़ है, तो ये आप कर सकते हो। तो दैट्स अ गुड थिंग, यू नो गाइस। मुझे लग रहा है कि मेरा जो रूम है वो बिल्कुल मैटरहॉर्न, द फेमस मैटरहॉर्न माउंटेन के पास ही है। तो जब मैंने लोकेशन पे चेक किया तो वो कह रहा है कि बिल्कुल सेंटर में है, और जो मैटरहॉर्न के जो पीक है
वो वहाँ से मुझे दिखेगा। तो आई होप कि, क्योंकि मैं अभी 5 मिनट से चल रहा हूँ, तो बहुत खूबसूरत शहर है यार। मैंने तो इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ज़रमैट इतना खूबसूरत होगा। नॉर्मली स्विट्ज़रलैंड के दूसरे शहरों भी खूबसूरत है ऑफ कोर्स, लेकिन ज़रमैट बहुत ऐसा लग रहा है कि क्यूट सा है। और मैंने एक्सपेक्ट किया था कि एक स्की रिजॉर्ट है तो विंटर में ज़्यादा एक्टिव होगा, समर्स में उतने सारे लोग इधर नहीं आएंगे, ज़्यादातर लोग इंटरलाकन जाएंगे। हाँ, जैसे एक चीज़ मैंने नोटिस किया, इंटरलाकन में बहुत से इंटरनेशनल टूरिस्ट थे, जैसे इंडियंस, अरब्स, तो ऐसे बहुत सारे लोग थे। ज़रमैट में थोड़े यूरोपियन टूरिस्ट नज़र आ रहे हैं, तो ये एक चीज़ है। बाकी तो ज़रमैट भी बहुत बिजी है यार, उतना तो फ्री नहीं है जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था। आई थिंक मैं पहुंच गया हूँ मेरे होटल, ऑलमोस्ट आई कैन सी इट नाउ। मेरा जो होटल है, वाह यार, ये तो बहुत अच्छा लोकेशन में। ये जो आपको दिख रहा है, वीज हॉर्न रेस्टोरेंट होटल, यही मेरा होटल है, बिल्कुल वुडन होटल है। और इस लोकेशन को ज़रा देखना है यार, ये तो बहुत प्यारा लोकेशन है। हाँ, इसीलिए इसका रेटिंग तो 9.2 ऐसा कुछ था। अगर हमें बालकनी व्यू मिलेगा तो आई थिंक इट विल बी अमेजिंग। चलो अब जाते हैं और देखते हैं कि कैसा है होटल। तो दोस्तों, ये रहा मेरा प्राइवेट रूम इन ज़रमैट, बहुत ही खूबसूरत है। और इसका हाईलाइट ये है, व्यू चेक करो और बालकनी चेक करो। वाह वाह, खूबसूरत बालकनी है। और चेक आउट द व्यू, ओ माय गॉड, व्हाट अ व्यू। इट्स ऑलवेज अ सरप्राइज, आई एम लविंग इट। और प्यारा सा फूल भी रखा हुआ है। व्यू चेक करो। मैट्रोहॉर्न तो यहाँ से नहीं दिखता, वो पीछे वाला साइड है, तो मेरे ख्याल से उस साइड में हम देख सकते हैं। तो वाओ गाइस, अमेजिंग। तो गाइस, रूम बहुत ही खूबसूरत है, जैसे आपने देखा, बहुत प्यारा रूम है। और सबसे बेहतर तो व्यू है। और उन्होंने हमारे लिए एक छोटा सा तोहफा, छोटा चॉकलेट। तो इस चॉकलेट को खाएंगे थोड़ा और इस व्यू को एंजॉय करते हैं। ओह माय गॉड, आई एम लविंग इट। चेयर भी है दोस्तों, आराम से बैठता हूँ और व्यू को देखो यार। मेरा तो कोई मन नहीं कर रहा कि इस होटल से निकलूं और कहीं मैट्रोहॉर्न देखने जाऊं। इतना अच्छा सिटी सेंटर में मुझे जगह मिला है कि मैं तो सोच रहा हूँ बस इधर ही बैठ जाओ आराम से एंड एंजॉय, इज़न्ट इट? आपका क्या ख्याल है दोस्तों, मुझे बताओ कमेंट्स में। दोस्तों, आप देख सकते हो कि मेरे बालकनी से सिटी में जो परफॉर्मेंस चल रहा है वो तो यहाँ से दिख रहा है यार। लोग इकट्ठा हुए हैं एक दूसरे, एक बंदे ने पता नहीं बड़ा ट्रम्पेट से कुछ बजा रहा है, तो यहाँ से दिखाई दे रहा है। तो आई एम लविंग इट। और नीचे कैफ़ेज़ है और सब कुछ है। और इधर देखो यार, प्यारे प्यारे गलियाँ हैं, ऐसे जो वुडन हाउसेस, बहुत प्यारा है यार। ज़रमैट तो मेरा दिल जीत लिया, इतना तो मुझे एक्सपेक्टेशंस नहीं था ज़रमैट का। एक चीज़ हर बार ये ज़िंदगी का वसूल है दोस्तों, जब भी आप कुछ हाई एक्सपेक्टेशंस रखते हो उस टाइम पे पता नहीं एक्सपेक्टेशन टूट जाता, और जब भी आप लो एक्सपेक्टेशन रखते हो कि यार यहाँ तो उतना ख़ास कुछ होगा नहीं, तो यार धमाकेदार निकलता। तो ये एक चीज़ मैंने सीखी है। आप लोग का क्या ख्याल है? वैसे दोस्तों, अभी रेडी हो गया हूँ और अभी जा रहा हूँ बाहर। उससे पहले इधर एक प्यारा सा रेस्टोरेंट भी है, कल सुबह हम इधर आएंगे, पहले आपको दिखाता हूँ। देखो दोस्तों, कितना प्यारा सा रेस्टोरेंट है, बिल्कुल ओपन व्यू किस तरह। और उसके बाद बहुत ही प्यारा रेस्टोरेंट है। ठीक है, अभी हम चलते हैं बाहर। अगर बारिश नहीं हो रहा है तो थोड़ा बहुत हो रहा है। ओह माय गॉड। तो गाइस, जहाँ मैं रह रहा हूँ उससे नज़दीक ही एक व्यू पॉइंट है जो जिससे हम मैट्रोहॉर्न देख सकते हैं। फ़िलहाल तो जो रिसेप्शनिस्ट कही थी कि चांसेस कम है क्योंकि बादल ज़्यादा है, तो बादल ज़्यादा होने की वजह से शायद नहीं दिखेगा। इफ़ यू आर लकी शायद देख सकते हैं। मैट्रोहॉर्न से यहाँ से थोड़ा दूर है, लेकिन अभी मौसम अच्छा नहीं है, तो ट्रेन पे ऊपर जाना जैसे ग्रिंडलवाल्ड में था उसी की तरह मेरे ख्याल से एक अच्छा ऑप्शन नहीं होगा। इट्स जस्ट द ट्रेन राइड, लेकिन जो असली व्यू है वो तो वैसे नहीं दिखेगा। तो इसीलिए मेरे ख्याल से दोस्तों, अभी मैं उस लेक है और वहाँ से जो ज़रमैट का प्यारा सा मैट्रोहॉर्न है वो दिखेगा, तो मैं उधर जाता हूँ
इफ़ आई एम लकी तो शायद मिल जाएगा, कोशिश करते हैं। दोस्तों मैं फाइनली पहुंच ही गया हूँ उस व्यू पॉइंट पे जहाँ मेट्रोन दिखेगा। शायद आपको दिख रहा है लेकिन बहुत फॉगी है तो इसीलिए आई डोंट थिंक सो क्लियर दिखेगा। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ फ्रंट कैम से कि कितना खूबसूरत लग रहा है। देखो प्यारा सा रिवर है और उसके बाद उसके ऊपर मेट्रोन बहुत खूबसूरत लग रहा है, लेकिन फॉग की वजह से आपको उतना विजिबिलिटी उतना क्लियर नहीं है। लेकिन फिर भी ये माउंटेन आपको याद हुआ होगा, जिसको टोब्लरोन चॉकलेट अच्छा लगता है, फेवरेट है, उस टोब्लरोन चॉकलेट में ये माउंटेन का पिक्चर होगा। तो जरमैट की मैट्रोहॉर्न माउंटेन बहुत ही फेमस है। कितना सफ़ा पानी है दोस्तों, ये इसलिए क्योंकि ये मुझे लग रहा है जब विंटर हो जाता है ठंडी में ग्लेशियर्स बन जाते हैं आइस वाला, तो वो सब जब मेल्ट होता है तो वो पानी बन जाता है और बिल्कुल इतना तेज़ और इतना सफ़ा। ओह माय गॉड, ये पानी मेरे ख्याल से ऐसे आप पी सकते हो क्योंकि ये कंटिन्यूसली बह रहा है। तो ये जो पानी बहता है तो वो हर बार प्योर होता है। तो मैं अभी सोचा हूँ कि ज़रमैट के ओल्ड टाउन पे जाऊँगा, देखता हूँ ओल्ड टाउन कैसा है। तो बस अभी मैं कुछ लोकेशन वगैरह नहीं लगा रहा हूँ, बस ऐसे ही घूम गया और इधर उधर चल रहा हूँ ताकि कुछ नया मिल जाए, कुछ इंटरेस्टिंग सा मिल जाए। तो आई थिंक गुम होना ही एक नया शहर में बहुत अच्छा चीज़ माना जाता है कि गुम हो जाओ तो उस दौरान आप वे को जब फाइंड करते हो तो आप नया चीज़ आपको मिल जाता है। तो ज़्यादातर पहले जब मैं ट्रैवल करता था अकेला तो मेरे पास रोमिंग वाला डेटा मैं नहीं लेता था, ताकि सब कुछ मैं बोर्ड्स को देख के करता था। तो वो एक अलग एक्सपीरियंस है कि आप गुम हो जाते हो, आपके पास इंटरनेट नहीं है तो वाईफाई की तलाश में आप एक नया जगह में चले जाते हो। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है। इधर देखो यार, इधर कितना रिजॉर्ट्स वगैरह बना है टूरिस्ट के लिए। ज़्यादातर मुझे लग रहा है पूरा सिटी ही टूरिस्ट को बेस करके बना हुआ है, तो इसीलिए टूरिस्ट के हर सुविधाएँ इधर है, हर फैसिलिटीज़ आपको इधर दिख रहा है। जो एंटरटेनमेंट एरिया सब मेरे ख्याल से पूरा स्विट्ज़रलैंड ही उसी बेस पे बना हुआ है। नेचर को उन लोगों ने यूटिलाइज़ किया और बहुत बड़ा बिजनेस बना दिया इधर। तो अच्छे अच्छे रिजॉर्ट्स है, लोग भी एंजॉय कर रहे हैं। आप देख रहे हो कितना प्यारा पहाड़ है। तो अगर ऐसा रिजॉर्ट में आप रहते हो तो आपको बहुत मज़ा आएगा। तो जब वेकेशंस में आप आते हो तो आपका माइंड रिलैक्स हो जाएगा और यू विल रियली एंजॉय योर टाइम हियर। तो यही इन टाउन्स के मकसद है। और ऊपर से ये विंटर में बहुत एक्टिव होता है क्योंकि ये वन ऑफ द वर्ल्ड्स बिगेस्ट स्की रिजॉर्ट माना जाता है। तो यहाँ लोग स्कीइंग करने के लिए बहुत आते हैं। लेकिन स्विट्ज़रलैंड में एक खूबसूरती है, स्विट्ज़रलैंड नहीं, आई थिंक एवरीवेयर इन द वर्ल्ड, कि हर मौसम में, हर सीजन्स में अलग अलग खूबसूरती होगा उसका। जैसे विंटर में आप विंटर वंडरलैंड देखोगे, बेशक ठंड तो होगा लेकिन फिर भी यू विल एंजॉय द विंटर वंडरलैंड। ऑटम में, स्प्रिंग में एक अलग कलर्स होगा, डिफरेंट कलर्स होगा। समर में जैसे अब मैं हूँ, समर में खुद ग्रीन होगा। तो ऐसे बहुत इंटरेस्टिंग, कलरफुल। तो हर सीज़न के लिए टूरिस्ट को डिसअपॉइंट नहीं करता। नेचर खुद इतना ब्यूटीफुल है कि अमेजिंग, कोई अल्फाज नहीं, इतना खूबसूरत चीज़ नेचर है। मुझे लग रहा है दोस्तों मैं घूम फिर के फाइनली इसी ओल्ड टाउन पे पहुंच गया जहां से मैं आ रहा था। तो ये ओल्ड टाउन आपको मैंने पहले भी दिखाया था, तो मैं उधर ही पहुंच गया। फिर बहुत प्यारा सा यार, इधर थोड़ा फ़ोटो शूट करते हैं तो मज़ा आएगा। मैं भी इसके अंदर जाऊंगा, देखता हूँ क्या है। मैं अभी तलाश कर रहा हूँ कोई अच्छा सा रेस्टोरेंट मिल जाए तो उधर खाना खा सकते हैं। I'll check if I find one। इधर ज़रमैट में दोस्तों मैंने बहुत ज़्यादा वॉच के स्टोर्स देखे हैं। तो और मुझे याद आ गया कि स्विट्ज़रलैंड में तो स्विस जो वॉचेस है, स्विस वॉचेस बहुत फेमस है वर्ल्ड वाइड। तो इसीलिए देयर आर लॉट ऑफ वॉच स्टोर्स हियर। तो वो मैं देख रहा था तो हर जगह रोलेक्स के स्टोर है, ऐसे जो एक्जॉटिक लग्जूरियस वॉचेस के जो स्टोर है, जैसे स्वॉच जो स्विट्ज़रलैंड का हो गया। सो आई थिंक दे आर गुड इन मेकिंग वॉचेस, सो इसीलिए बहुत ज़्यादा स्टोर्स इधर वॉच का है। तो अभी फ़िलहाल मैं देख रहा हूँ कि क्या कर सकता हूँ। आई एम लुकिंग फॉर अ रेस्टोरेंट, जैसे मैं कह रहा था। अभी मैंने एक तुर्किश डोनर दुकान सर्च किया है, तो मैं उसी की तरफ बढ़ रहा हूँ। देखता हूँ उधर जाकर, रिव्यूज़ अच्छा था तो लेट्स गो चेक इट आउट। I got myself beef burger with some fries and this beautiful view of the old town. ये है ज़रमैट की प्यारे प्यारे गलियाँ। अब देखो,
wooden houses, beautiful wooden houses. गाइस मुझे एक बहुत प्यारा सा चेयर मिल गया, टायर्ड भी था तो ऐसे बस लेट गया यार। और ऊपर से यहाँ से जो मैटरहॉर्न माउंटेन है उसकी व्यू बहुत ही अच्छा है, बहुत बहुत अच्छा है। मैं आपको दिखाता हूँ अभी। इसको देखो मेरे प्यारे दर्शकों, इसको देखो, लाजवाब है, लाजवाब।